गुड मॉर्निंग स्टूडेंट, हाउ आर यू बेटा? कैसे हैं आप सब? PP3 क्लास फाइन बेटा। सब्जेक्ट है आपका इंग्लिश, टॉपिक है आज फोनिक साउंड। टॉपिक है बेटा फोनिक साउंड। आज हम आपको फोनिक साउंड बताएंगे कि फोनिक साउंड क्या होते हैं। ओके, चलिए ए, ये हमारा आंसर है बेटा ए। इसको हम ए बोलेंगे। क्या बोलेंगे? ए। नेक्स्ट है बेटा बी, ब। क्या है? ब। नेक्स्ट है सी, क। सी है आपका क। ए बी ब, सी क। ठीक है। नेक्स्ट है आपका डी, डी द, डी द। देखिए बेटा ये आपके फोनिक साउंड है। ए अ बी ब सी क डी द। ठीक है। नेक्स्ट है ई। नेक्स्ट आपका डी से नेक्स्ट क्या आता है अल्फाबेट? ई। ए ई ए एफ होता है बेटा फ। एफ होता है फ। नेक्स्ट है आपका जी। जी मीन्स ग। जी ग। नेक्स्ट है आपका एच। ह। नेक्स्ट है आपका एच एच है ह। नेक्स्ट है आपका आई। आई है आपकी ई। आई है आपकी ई। जे है आपका ज। जे है आपका ज। के है आपका क। देखिए सी विथ के है आपका और के भी ग। ठीक है। इन दोनों का एक जैसा ही साउंड आता है क। एल है बेटा ल। एल है आपका ल। एल है ल। एम है म। एम है आपका म। ठीक है। एन है आपका न। एन है आपका न।
टी होता है बेटा क। क्यों होता है बेटा, देखिए आधा क क्यों, ठीक है। आर है बेटा र, आर है आपका र, एस है आपका स, एस है आपका स, टी है आपका ट, टी है आपका ट, यू वी है आपका व, ठीक है। डब्ल्यू है व, डब्ल्यू है बेटा आपका व, ओके। एक्स है आपका आधा क स, आधा क से, वाई है आपका य, वाई है आपका य, जेड है आपका ज, ठीक है। क्या है बेटा ये है आपके फोनिक साउंड्स। क्या है बेटा, फोनिक साउंड। इन अल्फाबेट का हिंदी में मीनिंग ये होता है, ठीक है। अभी हम इसकी राइम करेंगे, ठीक है। ए आ एप्पल आ पीपा बॉल पा पा पा, सी का कैट का क, डी दा डॉग ड ड ड, ई ए एलिफेंट ए, एफ आ फिश फा फा फा, जीजा ग्रेप्स ग ग ग, एच
आपने देखा, समझ आया? चलिए वन टाइम और मैं आपको रिवाइज कराती हूँ ये, फिर आपको फोनिक साउंड अच्छे से लर्न हो जाएंगे। मेरे साथ बोलिए, ए आ एप्पल आ आ आ, बिब्बा बोल बा बा बा, सिक्का कैट का का का, डिडा डॉग डा डा डा, ई ए एलिफेंट ए ए ए, एफ फॉर फिश फा फा फा, जिग्गा ग्रेप्स ग ग ग, एच आ हैन का का का, आई ए आइसक्रीम ई ई ई, जे जा जग ज ज जा, केक का काइट क क का, अल्ला लोयल ला ला ला, I'm a monkey, mama, ananas, na na na, orange, pippa parrot, pa pa pa, cow queen, quack quack quack, rabbit, ra ra ra, assassin, sa sa sa, tita ta ta ta. You umbrella, ah ah ah, viva van, wah wah wah, W watch, wah wah wah, X-Max, circle, X, Y yeah yeah, Z zebra, za. मैंने बेटा फिर से आपको रिपीट किया है, समझ आया आपको? ये आपका फोनिक साउंड का सॉन्ग है। क्या है बेटा? फोनिक साउंड सॉन्ग। ये आप लर्न कर लेंगे, आपको फोनिक साउंड कंप्लीट आ जाएंगे। ओके, कंप्लीट आ जाएंगे। एक आ एप्पल आ आ आ, बिब्बा बोल बा बा बा, सिक्का कैट का का का, डिडा डॉग डा डा डा, ए एलिफेंट ए ए ए, एफ फॉर फिश फा फा फा, जिग्गा ग्रेप्स ग ग ग, एच आ हैन हा हा हा, आई ए आइसक्रीम ई ई ई, जे जा जग ज ज जा, केक का काइट का का का, एल्ला लोयल ला ला ला, एम आ monkey mama, ananas na na na, o a orange pippa parrot pa pa pa, cafe queen quack quack quack, rabbit ra ra ra, assassin sa sa sa, tita telephone ta ta ta, you umbrella ah ah ah, viva van wah wah wah, W watch wah wah wah, X, Y for yacht yeah, Z zebra za. लर्न हुआ? ये आपको इस तरह से सॉन्ग कंप्लीटली लर्न करना है, एक स्पीड में, ठीक है? ए आ एप्पल आ आ आ, बिब्बा बोल बा बा बा, सिक्का कैट का का का, डिडा डॉग डा डा डा, ए एलिफेंट ए ए ए, एफ फॉर फिश फा फा फा, जिग्गा ग्रेप्स ग ग ग, एच आ हैन हा हा हा, आई ओ आइसक्रीम ई ई ई, जे जा जग ज ज जा, केक का
फोनिक सॉन्ग को लर्न करेंगे। क्या करेंगे? फोनिक सॉन्ग को, जैसे मैंने बार बार रिपीट किया है आपके सामने, ऐसे ही आप भी बार बार बेटा रिपीट करेंगे तो आपको फोनिक सॉन्ग लर्न हो जाएगा। आपको बेटा फोनिक सॉन्ग अच्छे से लर्न हो जाएगा। ठीक है, आपको ऐसे ही लर्न करना है। जैसे मैंने बार बार रिपीट कराया है तो ये सॉन्ग में गा रही हूँ, ऐसे आप भी रिपीट करेंगे। ए एप्पल आ आ आ, बी बोल बा बा बा, सी का कैट का का, डी डा डॉग डा डा डा, ई ए एलिफेंट ए, एफ आ फिश प प प, जी का ग्रेप्स ग ग ग, एच आ हैन ह ह ह, आई ए आइसक्रीम ई, जे जा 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 जा, के का काइट क क क, अल्ला लो ला ला ला, एम आ मंकी मम्मा मा, एनानास ना ना ना, यो ओ ओरेंज ओ, पिपा पे पा पा पा, यो आ क्वीन क्वैक क्वैक क्वैक, आर आ रैबिट रा रा रा, एस आ सिप सा सा सा, टीटा टेलीफोन टा टा टा, यू अम्ब्रेला आ, बिफा वैन बा बा बा, डब्ल्यू वाच बा बा बा, एक्स आ एक्समैन एक्स एक्स एक्स, वाई फॉर यार, चिड़िया यार, जेड आ ज़ेब्रा, ज़ेड ज़ा ज़ा। आपका फोनिक सॉन्ग कंप्लीट हुआ बेटा। इसको आप बार बार रिपीट करेंगे और अच्छे से लर्न करेंगे। क्या करना है आपको? बार बार से ये रिपीट करना है, आपको ये अच्छे से लर्न हो जाएगा। ओके बेटा, आपको ये अपनी नोटबुक में भी राइट करना है। आप वीडियो से भी देखते देखते राइट कर सकते हैं अपनी नोटबुक में। ठीक है, फोनिक साउंड इंग्लिश की नोटबुक में आपको राइट करना है। ओके।